Dawat Prep Part 3. This is where I set the table. I find this way very practical when I'm serving more than one dishes. And since लोग ज़्यादा हैं, so I'm serving each dish in 2 different platters. सबसे पहले टेबल पे जाने वाली हर चीज़ का मैं नाम एक पेपर पे लिख लेती हूँ. This includes salad, रायता, रोटी, छोटी से छोटी चीज़ भी. उसके बाद उसके अकॉर्डिंग मैं डिशेस निकालती हूँ. डिशेस निकालने के बाद मैं उनको अच्छे से अलाइन करती हूँ विच एवर सेटिंग लुक्स द बेस्ट विद दैट नंबर ऑफ डिशेस. उसके बाद हर डिश के अंदर उस आइटम का पेपर रख देती हूँ. इससे ये होता है कि दावत वाले दिन आप एक्चुअली बर्तन नहीं ढूंढ रहे होते हो, बर्तनों की खटपट नहीं होती है. चमचे, बर्तन, डोंगे, एवरीथिंग इज आउट ऑन द टेबल इवन फॉर द डिजर्ट. ऑल यू हैव टू डू इज सर्व. दिस मेथड हेल्प्स मी अ लॉट.